एक वाक़ मिलता है हज़रत जुनेैद बगदादी नाम सुना है आपने हज़रत जुनेद बादी रहा आपकी बड़ी करामात हैं आप बानी पे मुसल्ह बिछा के नमाज़ें पढ़ा करते थे ये आपकी शान है लेकिन एक दिन क्या हुआ कि आप अपने हजरा मुबारक में बैठे और आपके साथ आपका एक खलीफा जो रात दिन आपकी खिदमत किया करता था उसने आपके पास बैठना आपकी खिदमत करना आपके काम करना उसकी सारे दिन का सारी ज़िंदगी का मशवला लिया था तो एक दिन क्या हुआ कि हज़रत जुनेद बद रहा तब बैठे तस्वीर कर रहे हैं एक औरत आई मुसलमान भी नहीं है, हिंदू औरत है आई और आकर कहने लगी कि बाबा जी बच्चे मेरे बड़े भूखे हैं और उन्होंने आज फरमाइश की कि अम्मा आज ना हमें पकोड़े बना के खिलाओ तो मैंने पकोड़े बनाए लेकिन मेरी ख्वाहिश ये थी मेरा दिल ये चाहता था कि मेरे बच्चे बाद में खाएँ पहले इस प्लेट में से आप कुछ खाएँ मेरी ये चाहत थी तो मैं ये पकोड़े जो है ना आपके पास लेकर आई हूँ मेहरबानी फरमाइए थोड़ा सा आप तनावल कर लें फिर उसके बाद जो है ना मैं अपने बच्चों को खिलाऊंगी तो आपने एक पकौड़ा उठाया तनावल फरमा दिया तो आपका जो खलीफा बैठा था वो बड़ा हैरान हुआ और कहने लगा हुजूर है तो आपका आज रोज़ा नहीं था आपका आज रोज़ा नहीं था तो मैंने खुद आपका रोज़ा रखवाया सुबह सहरी टाइम उठे मैंने खुद आपको शहरी का लंगर ले आ दिया आपने रोज़ा रखा है आपको याद नहीं था कि मेरा रोज़ा है तो आप ताला तक फरमान लिया कि हाँ मुझे याद है कि मेरा रोज़ा है और मुझे सब कुछ याद था तो फिर वो मुरीद पूछने लगा सब कुछ याद होने के बावजूद भी आपने रोज़ा तोड़ दिया और मुसलमान भी नहीं एक तो हिंदू औरत के कहने पर आपने पकौड़ा खा लिया परवाह तो नहीं की तो आप रहा ने आगे से जो जवाब दिया ना अगर तो हमारे दिल में बैठ जाए अगर वो हमें समझ आ जाए ना हो आज इंसान इंसान को सांप की तरह ना, तो आप रहाम आप आगे से फरमाने लगे कि अल्लाह के नेक बंदे मेरा आज नफली रोज़ा था मैंने आज नफली रोज़ा रखा था अब ये औरत जो हिंदू औरत थी ये बड़े प्यार और मोहब्बत के साथ दिल से मेरे लिए पकोड़े लेकर आई थी अब नफली रोज़ा जो है अगर मैंने आज उसको तोड़ दिया है तो उसकी कज़ा मैं कल कर सकता हूँ नफली रोज़ा है आज तोड़ दिया कल कज़ा हो जाएगी मिस्किनों को खाना खिलाऊँगा इतने रोज़े रखूँगा कुछ भी करूँगा हो जाएगा सब कुछ लेकिन ये जो औरत इतनी मोहब्बत के साथ अपने बच्चों को घर भूखा बैठा के मेरे लिए लेके आई कि पहले आप खाएंगे फिर मैं अपने बच्चों को खिलाऊँगी अगर मैं रोज़े को सामने रखता और इसको कहता कि मेरा आज रोज़ा है अगर इसका दिल टूट जाता रोज़े की क़ा तो है अगर दिल टूट जाता तो उसकी कजा कौन करता अगर दिल टूट जाता तो उसकी कजा कौन करता रोज़ा तो कजा हो जाएगा तो हज़रत साहिब मालो दौलत ये बड़ी बड़ी बिल्डिंगे ये अच्छा नाम अच्छी सोसाइटी अच्छा बिजनेस ये आने जाने वाली चीज़ें हैं अगर हम से किसी का जाने अनजाने में दिल टूट गया हजरत उसकी माफ़ी नहीं है उसकी सख्त पकड़ है अल्लाह फरमाता है कि मैं हुकूकुल्ला माफ़ कर दूंगा, मेरे हक़ हाँ जो हैं बंदे पे हो सकता है मैं माफ़ कर दूं, लेकिन हुकूक़ुल इबाद जो हैं जो मेरे बंदों के हक हाँ, बंदों पर है ये मैं माफ़ नहीं करूंगा। अगर किसी का दिल दुखाया है जब तक उससे माफी नहीं मांगता जब तक वो तुझे माफ़ नहीं करता तो जितना बड़ा हाजी है तो जितना बड़ा परहेजगार मुतकी है तो जितना बड़ा वली है तो जन्नत नहीं जा सकता जब तक जिसका तूने दिल दुखाया वो तुझे माफ़ ना कर दे हजरत तो ये छोटी बात है और दिल दुखाने में सबसे लो लेवल का जो दर्जा है ना सबसे लो लेवल जो है वो ये है कि आते जाते किसी को कह देना यार तेरे कपड़े ठीक नहीं हैं आपने उसका दिल दुखाया किसी के घर खाना खाने गए हैं तो आपने बोला खाना अच्छा नहीं बनाऊ था उसका दिल दुखाया तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो हम नोट नहीं करते हम जनाब दस दस लाख का हज करके आ जाएंगे हम गरीब बच्चियों को जहेज़ का पैकेज दे देंगे बड़े काम हम करेंगे बड़े फलाही काम करेंगे लेकिन ये छोटे छोटे जो काम हम दरगुजर कर जाते हैं हमें पता नहीं होता पकड़ इनसे हो जाती है तो ये छोटे छोटे जो मामले हैं ना इनको दुरुस्त करेंगे तो बड़े मामला खुद ब खुद अच्छे हो जाएंगे। रब ताला को हमारे माथे का मेहराब नहीं चाहिए रब ताला को अलहाज नहीं चाहिए रब ताला को बड़े अलामा फाहमा नहीं चाहिए रब ताला को पाँच वक़्त के नमाज ही नहीं चाहिए खुदा के बंदे तो हैं हजारों बनों में फिरते हैं मारे मारे मैं उसका बंदा बनूँगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा ज़रा तो बंदे बड़े लगे फिरते हैं बड़ी दुनिया लगी फिरती है लेकिन रब का बंदा वो है जो रब के बंदों से महब्बत करता है